तो दोस्तों आज हम इस खटारा गाड़ी को बिल्कुल ही रिन्यू करने वाले हैं दोस्तों। पहले तो हम अच्छी तरह इसके पार्ट्स अलग करना शुरू कर देंगे। इसके सारे पार्ट्स को अच्छी तरह से अलग करने के बाद दोस्तों अब हम अच्छी तरह इसको पानी में धोना शुरू कर देंगे। इसके सारे पार्ट्स को अच्छी तरह से पानी में धोने के बाद दोस्तों इसके ऊपर कलर करना शुरू कर देंगे। इसके सारे पार्ट्स को अच्छी तरह से कलर करने के बाद दोस्तों इसको जोड़ना शुरू कर देंगे। इसके सारे पार्ट्स को अच्छी तरह से जोड़ने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कैसी थी हमने कैसे बना दी। अगर दोस्तों आपको अपनी फैमिली से प्यार है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी।